बहुत लोगों ने कमेंट्स में पूछा था कि सूखते हुए गुड़हल को कैसे बचाया जाए। ऐसे पौधे को बचाने का एक सिंपल तरीका है कि मॉनसून के समय इसकी कटिंग कर दी जाए। बड़े ब्रांचेज को आधा आधा और छोटे ब्रांचेज को पूरा ही काट दीजिए। अगर आपने पौधे में काफी टाइम से कोई खाद नहीं डाला है, तो मिट्टी की गुड़ाई करके गोबर की सड़ी हुई खाद या वर्मी कंपोस्ट डालकर इसे वापस अपने जगह पर रख दीजिए। देखिए, कुछ दिनों बाद का अपडेट, पौधा पहले से ठीक होने लगा है और इसमें नए पत्ते भी आने लगे हैं।